वो सब गाइस, तो कैसे हो यार। मेरा जो पुराना जो वाला वीडियो, मतलब पुराना नहीं, मैं एक मल्टी क्राफ्ट का वीडियो अपलोड कर रहा हूँ। देखो 192% हो चुका है MB, और 687 MB बाकी है। इतना बड़ा साइज़ है, तो यार वो वीडियो पूरा देखना। और यार एक प्रॉब्लम आ गया है, मतलब जो मेरा जो वो वीडियो है ना, उसमें ना एक्चुअली साउंड प्रॉब्लम है। ठीक है, साउंड नहीं आया उसमें, तो मैं अब सोचा कि इतना मेहनत करूँगा वापस से यार डाउनलोड, वापस से मतलब कि वीडियो बनाऊँगा तो झमेला हो जाएगा बहुत। कम से कम आधा घंटा से मैं इसमें लगा हूँ। बहुत सारा गेम का ट्राई किया। मैं आज सोचा था कि फ्री फायर करूँगा, नहीं तो भाई द गैंगस्टर, तो नहीं हुआ यार। मेरे मोबाइल में थोड़ा सा हैंग करता है, 1 GB वाला मोबाइल है यार मेरा। तो चलो देखते हैं। देखिए 5 सब्सक्राइबर है, थैंक यू यार, थैंक यू, वेरी वेरी थैंक यू। और सब व्यूज़ 46, बहुत अच्छा बात है यार। पर आप लोग एक चीज़ नहीं करते, लाइक कर दिया करो यार, दुख होता है यार, कर दिया करो। बहुत अच्छा खुशी दिया मुझे, मुझे बहुत अच्छा लग रहा है। तो मेरा बर्थडे से पहले यार प्लीज़ यार मुझे कम से कम 50 सब्सक्राइबर कर पाओगे? 50 नहीं, 20 करवा देना बस, कोई बात नहीं, 20 करवा देना, 20 है बहुत है। मेरा बर्थडे है 23 मार्च, ठीक है, 23 मार्च 2000, अभी आने वाला है 21, अभी 21 चल रहा, 22 में आने वाला है। तो ठीक है, आज के लिए इतना ही। वीडियो ज़रूर देखना यार जो अपलोड हो रहा है। 200 इतना हो गया, 200 MB का जितना हो गया। तो ठीक है, गुड बाय।